ये दुनिया मेरे भाई बहनों इम्तिहान की जगह है। हम इसे जन्नत बनाना चाहते हैं। हम यहाँ अपनी मर्जियाँ पूरी करना चाहते हैं। अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, जिसने अपनी मर्जी पे चलना शुरू किया वो तबाह हो गया। जो अल्लाह रसूल की गुलामी के दायरे में आया वो कामयाब हो गया।